हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है दोस्तों। तो आप देख रहे हैं DTH ट्रिक्स। तो दोस्तों, आप पहली बार इस चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो नीचे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है, उसको जरूर से जरूर दबा दीजिए ताकि मैं नया वीडियो डालूं तो सबसे पहले आप लोग देख सके। तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरा दोस्तों, यहाँ पे जियो का ये सेटअप बॉक्स है दोस्त, MPG 2 सेटअप बॉक्स है। यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे आप लोगों को दिखा दूं कि इसमें क्या क्या रहता है दोस्तों। तो यहाँ पे देख सकते हैं, ये मेरा वीडियो कार्ड है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं इसको। ये वीडियो कार्ड है और ये दोस्तों ये पावर सप्लाई है। यहाँ पे देख लीजिए, ये दोस्तों पावर सप्लाई है ये वाला, और वो वाला वीडियो कार्ड है दोस्तों। यहाँ से ये दोस्तों यहाँ से 3 वोल्ट जाता है पावर दोस्तों। यहाँ पे 3 वोल्ट जाता है इस वीडियो कार्ड में। और ये ग्राउंड है दोस्तों, और ये जो पीला वाला है ये 12 वोल्ट दोस्तों। ये 3 तार से यहाँ हमारा MPG 2 सेटअप बॉक्स चलने लगता है। इसी के बारे में आज बात करेंगे दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं, ये ADIO IC है दोस्तों। यहाँ पे 6283 दोस्तों, इसका IC का नाम है 6283, देख लीजिए। ये दोस्तों यहाँ से बैटरी का तार आया है, यहाँ पे इसमें से पावर सप्लाई में से ये देख लीजिए। यहाँ ऑडियो जैक है दोस्तों, स्पीकर के लिए दिखा देते हैं इधर से। देख लीजिए, यहाँ पे ऑडियो जैक है। देख सकते हैं दोस्तों, 6283 IC नंबर 6283। देख सकते हैं, ये RF है और दोस्तों ये 24 वोल्ट। इससे कोई लेना देना नहीं है दोस्तों। ये 3 तार से हमारा MPG 2 सेटअप बॉक्स चालू हो सकता है। सॉरी दोस्तों, चालू हो जाएगा ये 3 तार से। ये हरा तार, ये वाइट और ये पीला, ये 3 तार से मेरा MPG 2 सेटअप बॉक्स चालू हो जाएगा। देख सकते हैं आप लोग, जियो कंपनी का है, सबसे सस्ता। आई होप गाइज मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिए, और लाइक नहीं किए हैं आप वीडियो को तो लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें।